कार्डियक साइकिल के बारे में देखिए, ऑल द इवेंट्स, और अब सभी शांति से बैठेंगे। कोई ये जैसे अभी किसी ने कहा ना मैम थोड़ा कैपिलरी समझा दीजिएगा ना, कैपिलरी आएगा मेरे भाई, अभी वेन आएगा, आर्टरी आएगा तो कैपिलरी आएगा ना। ऑल द इवेंट्स, ठीक है, वो सारे इवेंट्स ऑफ हार्ट अकरिंग ड्यूरिंग वन कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। वन कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन को देखिए क्या कहते हैं, सिस्टोल भी कहते हैं एंड डीपोलराइजेशन भी कहते हैं। कॉन्ट्रैक्शन को क्या कहा जाता है, सिस्टोल और डीपोलराइजेशन। सिस्टोल भी कह दिया जाता है या डीपोलराइजेशन कहते हैं। ऑल द इवेंट्स ऑफ हार्ट अकरिंग ड्यूरिंग वन कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। एक बार हार्ट कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है और एक बार रिलैक्स हो रहा है, उसके दौरान जितने सारे इवेंट्स हो रहे हैं उनको क्या कहते हैं, कार्डियक साइकिल। रिलैक्सेशन को डायस्टोल भी कह देते हैं, डायस्टोल या फिर रीपोलराइजेशन भी कह देते हैं। डायस्टोल या रीपोलराइजेशन के नाम से भी जाना जाता है। तो वो सारे इवेंट्स जो एक कॉन्ट्रैक्शन और एक रिलैक्सेशन, वॉइस ब्रेक हो रही है, वो सारे इवेंट्स जो हार्ट एक बार कॉन्ट्रैक्ट एक बार रिलैक्स, एक बार कॉन्ट्रैक्ट एक बार रिलैक्स, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स, ओके। तो इसी को क्या कहा जाता है, कार्डियक साइकिल कहा जाता है। अब कार्डियक साइकिल का जो ड्यूरेशन है वो ड्यूरेशन कितना होता है, 0.8 सेकेंड। अब आप कहोगे ये 0.8 सेकेंड कैसे आया, तो कार्डियक साइकिल कैसे निकाला जाता है। आपका हार्ट, मुझे एक बात बताओ, 1 मिनट में कितनी बार धड़कता है, नॉर्मल की बात कर रहे हैं, 1 मिनट में कितनी बार धड़कता है, ठीक है। 72 टाइम। तो कार्डियक साइकिल अब 1 मिनट में 72 टाइम है, तो एक बार कॉन्ट्रैक्ट एक बार रिलैक्स हुआ, फिर एक बार कॉन्ट्रैक्ट एक बार रिलैक्स हुआ, ठीक है। तो कार्डियक साइकिल में कितना समय लगेगा, 1 मिनट में 72, तो एक बीट में एक कार्डियक साइकिल में कितना समय लगेगा, 72/60, ऐसे लिख सकते हैं, सॉरी 60/72। तो कार्डियक साइकिल को कैसे निकालेंगे, रिवर्स ऑफ हार्ट रेट, रिवर्स ऑफ हार्ट रेट। हार्ट रेट क्या होता है, हार्ट रेट मतलब हार्ट बीट पर मिनट, हार्ट बीट पर मिनट। अब हार्ट बीट पर मिनट क्या हो गया, चलो अभी समझा रहे हैं, एकदम थोड़ा सा दिल लगा के पढ़िए, ठीक है। हार्ट बीट पर मिनट क्या हुआ, हार्ट बीट पर मिनट 72/60 हो गया, 60/सेकेंड है ना, 60 सेकेंड। तो आप बताओ 60 सेकेंड में 72 बार धड़क रहा है, तो एक बार धड़कने में कितना समय लगेगा, 60/72। तो ये कितना हो जाएगा, 60/72। तो वन कार्डियक साइकिल का ड्यूरेशन कितना हो जाएगा, 0.8 सेकेंड, ठीक। तो ये हार्ट रेट का जस्ट उल्टा होगा ना, हार्ट रेट 72/60 है, ये 60/72 हो जाएगा। तो कैसे आ जाएगा ये, हाँ, इसमें हार्ट स्ट्रोक बीट ये सब, ये तो वो भाई वो कार्डियक आउटपुट बता रहे हो आप मेरे भाई सुरेश यादव, थोड़ा सा समझिए, ठीक। इसमें किसी को कोई दिक्कत। अब आपको हम बता दें कि हमारे हार्ट के अंदर 4 इवेंट्स होते हैं भैया। इवेंट्स क्या हैं, इवेंट्स ऑफ कार्डियक साइकिल, कार्डियक साइकिल के इवेंट क्या हैं, कार्डियक साइकिल के इवेंट हैं कि भाई कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन, हार्ट एक बार कॉन्ट्रैक्ट करेगा, फिर रिलैक्सेशन होगा, ठीक है, हार्ट फिर रिलैक्स करेगा। तो एक बात बताओ आप मुझे, कॉन्ट्रैक्शन में कौन कौन कॉन्ट्रैक्ट करता है, एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन है ना, एट्रियल सिस्टोल कॉन्ट्रैक्शन को क्या कह सकते हो, सिस्टोल, और दूसरा वेंट्रिकुलर सिस्टोल, ठीक। रिलैक्सेशन को क्या कह सकते हो, एट्रिया का डायस्टोल, एट्रिया भी रिलैक्स होगी
और वेंट्रिकुलर का भी डायस्टोल होगा, वेंट्रिकल भी रिलैक्स होगी। चारों चैम्बर की बात चल रही है, एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकुलर, एट्रिया का रिलैक्सेशन, वेंट्रिकुलर का रिलैक्सेशन। यस और नो? बताइए, कॉन्ट्रैक्शन में एट्रियल सिस्टोल या एट्रियल डीपोलराइजेशन या एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। तो याद रखो, देखो क्या क्या, कॉन्ट्रैक्शन को क्या क्या कह सकते हैं, सिस्टोल कह सकते हैं, डिपोलराइजेशन कह सकते हैं। कैसे याद रखोगे? कैसे भी, सीडीएस, डीसीएस, एससीडी, एसडीसी, कैसे भी याद रख लो, सीडीएस याद रख लो, ठीक, सीडीएस याद रख लो, कॉन्ट्रैक्शन, डायस्टोल और कॉन्ट्रैक्शन, डिपोलराइजेशन और सिस्टोल। ठीक है, तो बताइए, अब जानते हैं एट्रिया का सिस्टोल केवल 0.1 सेकेंड का होता है, वेंट्रिकुलर का सिस्टोल 0.3 सेकेंड का होता है, एट्रियल का डायस्टोल 0.7 सेकेंड तक रिलैक्स करती है एट्रिया, और वेंट्रिकुलर 0.5 सेकेंड तक रिलैक्स करता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है, ठीक, ये सबसे इंपॉर्टेंट, ठीक है। एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन कितने टाइम तक का होता है? 0.1 सेकेंड, वेंट्रिकल का 0.3 सेकेंड, एट्रिया रिलैक्स। तो एक बात ये समझो, आप इन सबको जोड़ लोगे तब तो 0.16 आ जाएगा, लेकिन आप याद रखना, एट्रिया का सिस्टोल और एट्रिया का डायस्टोल मिला के आता है 0.1 प्लस 0.7 मिला के आ जाता है 0.8 सेकेंड। फिर वेंट्रिकल का सिस्टोल प्लस वेंट्रिकल का डायस्टोल मिला के आता है 0.3 प्लस 0.5, ये मिला के 0.8 सेकेंड। हाँ, अब ऐसा रीजन क्यों है भाई? जब ये चारों 0.8 सेकेंड में हो रहे हैं तो चारों का टाइम ड्यूरेशन मिला के 0.16 क्यों हो रहा है? ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे याद रखना आपको। जिस वक्त एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रही होगी उस वक्त तो वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा होगा ना। जैसे हम एक चार्ट बना रहे हैं अभी, आपको सुनो। एक समय ये भी आता है हार्ट के कार्डियक साइकिल में, ज्वाइंट डायस्टोल कहते हैं। ज्वाइंट डायस्टोल एक ऐसा टाइम ड्यूरेशन है जब ऑल चैम्बर्स रिलैक्स, सारे चैम्बर्स रिलैक्स कर रहे होते हैं, वो होता है 0.4 सेकेंड का। अब ये तो बड़ा गड़बड़ हो जा रहा है, क्या क्या बता रहे हो मैम आप? ऐसे सोचोगे ना आप, पर हम आपको बता रहे हैं कि ऐसा क्यों है। सारा मिला के 0.8 आना चाहिए, जिसमें एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन टाइम 0.1 है, एट्रिया का रिलैक्सेशन टाइम सबसे ज्यादा है 0.7, वेंट्रिकुलर का कॉन्ट्रैक्शन टाइम कितना है? 0.3 है, वेंट्रिकुलर का रिलैक्सेशन टाइम 0.5 है, और ज्वाइंट डायस्टोल कितना है? 0.4। हाँ, ड्यू टू ओवरलैपिंग ऑफ साइकिल, साइकिल क्योंकि ओवरलैप कहती है। जैसे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मॉर्निंग बॉटनी पढ़ाते, इवनिंग जूलॉजी पढ़ाते, ऐसा कुछ नहीं है, सब ऐसे ही चलता रहता है टॉपिक। जैसे मान लो हमने एक, अब हम जो बनाने जा रहे हैं वो समझ, ये हमने वीएस, एएस, ये सब ना, एट्रियल सिस्टोल को एएस लिख दिया, एट्रियल डायस्टोल को एडी लिख दिया, वेंट्रिकुलर सिस्टोल को वीएस लिख दिया, वेंट्रिकुलर डायस्टोल को वीडी लिख दिया, ज्वाइंट डायस्टोल को जेडी लिख दे रहे हैं। जैसे चलो मान लो हार्ट के चारों चैम्बर हैं, ये ध्यान से समझना, जो हम अभी बनाने जा रहे हैं उसको बहुत ध्यान से देखना। जो हम बनाने जा रहे हैं बहुत ध्यान से, एक तरफ हम टाइम का चार्ट बना दे रहे हैं, एक तरफ हम एट्रिया बना दे रहे हैं। जस्ट ये देखो, मेरी बात को ध्यान से सुनो। इधर हमने लिख दिया भाई ये है टाइम, और यहां मैंने लिख दिया एट्रिया, और यहां हमने लिख दिया वेंट्रिकल। 1 2 3 4 5 6 7 और 8। टाइम हमने ये लिख दिया, इधर देखिए, ध्यान से देखना है। 0.1 1 सेकेंड, 0.1 सेकेंड, 0.2 सेकेंड, 0.3 सेकेंड यहाँ हो जाएगा, 0.4 सेकेंड यहाँ, 0.5 सेकेंड यहाँ, 0.6 सेकेंड यहाँ, 0.7 सेकेंड यहाँ, 0.8 सेकेंड यहाँ। ठीक है ना? बताओ एट्रिया कितने सेकेंड के लिए कॉन्ट्रैक्ट होती है?
तो एट्रिया में हम लिखेंगे कि 0.1 सेकेंड के लिए एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होती है। 0.1 सेकेंड के लिए एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होती है। तो उस वक्त वेंट्रिकल क्या कर रहा होगा? वेंट्रिकल तो पक्का है रिलैक्स कर रहा होगा, कर रहा होगा ना। अच्छा, वेंट्रिकल कितने टाइम के लिए कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है भाई? वेंट्रिकल 3 सेकेंड, 1 2 3 सेकेंड के लिए कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। तो उस वक्त एट्रिया क्या कर रहा होगा? रिलैक्स कर रहा होगा। रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। बचा? इसमें किसी को कोई दिक्कत है? ठीक है, बहुत अच्छा लग रहा है लाइव क्लास लेके। अब देखिए क्या होता है, एट्रिया 0.7 सेकेंड के लिए रिलैक्स करती है। तो केवल 1 सेकेंड के लिए, 0.1 सेकेंड के लिए सिस्टोल, बाकी सब एट्रिया का डायस्टोल होगा। वेंट्रिकल केवल 1 2 3 0.3 सेकेंड के लिए कॉन्ट्रैक्ट करती है। बाकी वेंट्रिकल का रिलैक्सेशन कितना होगा? एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, 5 हो गया। अब आप एक बात बताओ, यही 0.8 सेकेंड है जिसमें सब एट्रिया 0.1 सेकेंड कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, तो वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा है कि नहीं? जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो एट्रिया रिलैक्स कर रहा है। पर एक समय ऐसा आया कि ये जो लास्ट के 4.4 सेकेंड है, इसमें आप देख रहे हो एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों रिलैक्स कर रहे हैं। लास्ट का जो 0.5, 0.6, 0.7, 0.8 वाला 4 है, एट्रिया का भी डायस्टोल है यहाँ पे और वेंट्रिकल का भी डायस्टोल है। ठीक, दिमाग लगाइए। नॉट गेटिंग क्या नॉट गेटिंग, इसमें कौन सा रॉकेट साइंस है जी? ये देखो, इस इतना इजी डायग्राम बनाने के बाद नॉट गेटिंग, इंग्लिश बोलने का इतना मन है। तो ये 0.4 सेकेंड क्या हो गया? ज्वाइंट डायस्टोल हो गया ना, ज्वाइंट डायस्टोल हो गया। तो ज्वाइंट डायस्टोल जब एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों रिलैक्स कर रहे हैं, अब इसमें मैंने क्या बताया, हम आप लोगों को देखेंगे ही नहीं कि समझ आया कि नहीं आया। आप लोग ऊपर ऊपर से दिमाग लगा रहे हैं ना, नहीं समझ आया। अरे भाई, समय शुरू हुआ, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रही है तो उस समय वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा है। तो जब एट्रिया, मुझे एक बात बताओ, जब एट्रिया का सिस्टोल कैसे निकालोगे आप? एट्रिया सिस्टोल कितना है? 0.1 सेकेंड का है। तो एट्रिया का डायस्टोल कैसे निकालोगे? एट्रिया का डायस्टोल का मतलब जितने टाइम वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा होगा उस वक्त तो एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। सॉरी, जितने टाइम, देखो फिर से देखो, एट्रिया कॉन्ट्रैक्शन टाइम कितना है? 0.1 सेकेंड के लिए केवल एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। एट्रिया रिलैक्स कितने समय करेगा? एट्रिया उस वक्त भी रिलैक्स करेगा जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कितने टाइम कर रहा है? 0.3 सेकेंड। और जब चारों चैम्बर रिलैक्स कर रहे हैं, मतलब ज्वाइंट डायस्टोल, 0.4 सेकेंड। टोटल एट्रियल डायस्टोल कितना आ गया? 0.7 सेकेंड। आया कि नहीं आया? वेंट्रिकल कितना टाइम कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है? 0.3 सेकेंड। वेंट्रिकल कब कब रिलैक्स करेगा? जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रही है और जब ज्वाइंट डायस्टोल है। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट 0.1 सेकेंड और ज्वाइंट डायस्टोल 0.4 सेकेंड है, तो वेंट्रिकुलर डायस्टोल कितना आ जाएगा? 0.5 सेकेंड। आया? अइबा नहीं करेगा ना, हम जान रहे हैं। कहाँ से कि इतना इजी तो किसी ने पढ़ाया नहीं है। सब घास भूसा पढ़ाते हैं, वो आ जाता है, पर पनीर रोटी मिलेगी तो नहीं पचेगा। साग भात बन जाए, कितना कितना अच्छे से सब पच जाता है। पनीर रोटी बनेगी तो कहाँ से बचेगा? बस ऐसे याद रखना है कि जिस वक्त एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करिए तो वेंट्रिकल रिलैक्स, तो वेंट्रिकल के रिलैक्स में एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शन का टाइम जुड़ेगा कि नहीं जुड़ेगा भाई?
नहीं जुड़ेगा। और जिस वक्त एट्रिया रिलैक्स कर रही है, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, तो वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन में एट्रिया के रिलैक्सेशन का टाइम जुड़ेगा कि नहीं जुड़ेगा? हम्म। तो एक बात बताओ, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रही है तो वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा है, ठीक है, छोड़ो। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट 0.1 सेकेंड है। अच्छा, एट्रिया का डायस्टोल, एट्रिया कब रिलैक्स कर रही है? जिस वक्त वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है और जिस वक्त चारों चैम्बर एक साथ रिलैक्स कर रहे हैं, ओवरलैप हो रहा है ना। तो वेंट्रिकल कब रिलैक्स कर रहा है, वेंट्रिकल कब कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है? 0.3, और चारों जो है वो 0.4। खुल गया मैम। जिस वक्त वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है 0.3 सेकेंड, उस वक्त एट्रिया रिलैक्स करेगा कि नहीं करेगा? तो एट्रिया के रिलैक्स में वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन जुड़ेगा ना। तो कैसे निकालोगे? सारे टाइम ड्यूरेशन याद रख लेना। अभी थोड़ा कायदे से पढ़ने वाले होते, वाह मैम वाह, इतना इजी समझाने के बाद कहते वाह मैम वाह। पर यहाँ तो क्या ही बोले हम। कहाँ गायब हो गए थे अमन भाई? अमन ही नहीं है क्लास में, क्या करोगे? कहाँ से शांति आएगी? अब आओ, चलो हो गया, रट लेना इसको। देखिए एक बात बताइए, एक बात बताइए, कार्डियक साइकिल के अंदर कार्डियक साइकिल में एक मतलब एक दो इवेंट हो रहे हैं, एक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है और एक रिलैक्सेशन हो रहा है। एकदम इजी वे में समझिए कि कॉन्ट्रैक्शन का मतलब होता है लॉस ऑफ ब्लड। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब वहां से ब्लड बाहर जाएगा। चाहे एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करी, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करी तो एट्रिया से ब्लड कहाँ जाएगा? वेंट्रिकल में जाएगा। और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करती है तो वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जाता है बताओ? वेंट्रिकल उठा के फेंक देंगे। सही बता रहे हैं, कॉम्प्लिकेटेड तो है। कॉम्प्लिकेटेड तो है, आप लोगों के दिमाग से कॉम्प्लिकेटेड कुछ नहीं है, बता दे रहे हैं। हाँ, कुछ लोगों में नर्व्स थोड़ा सीधे सीधे होते हैं, सिग्नल सीधे सीधे भेजते हैं। आप लोगों के जो दिमाग की नर्व्स है ना, वो दिमाग से नहीं, वो पूरा हाथ पैर पेट पीठ से ऐसे घूम के फिर गई है दिमाग में, तो सिग्नल थोड़ा लेट पहुंचता है और कहीं फंस जाता है, पहुंच ही नहीं पाता दिमाग में। कौन बोला लंग्स? कौन बोला लंग्स? कौन बोला लीवर? अब हम इस पे पढ़ाएं। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो वेंट्रिकल से ब्लड बाहर जाएगा भाई, राइट वेंट्रिकल से लंग्स में जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल से बॉडी को जाएगा, यही है ना? लंग एंड बॉडी दोनों बोलो। हाँ, राइट से जाएगा लंग्स को और लेफ्ट से जाएगा। तो भाई देखो, कॉन्ट्रैक्शन का मतलब ब्लड वहां से निकल जाएगा। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगी, ठीक है, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो एट्रिया से ब्लड निकल के वेंट्रिकल में आएगा, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो वेंट्रिकल से ब्लड निकल के बाहर चला जाएगा, लंग्स में चला जाएगा और होल बॉडी को जाएगा। अच्छा, रिलैक्सेशन का मतलब होता है गेन ऑफ ब्लड। इतना सिंपल बता रहे हैं, रिलैक्सेशन का मतलब गेन ऑफ ब्लड। अब सुनो मेरी बात, गेन ऑफ ब्लड का मतलब देखो, एट्रिया रिलैक्स करेगी तो एट्रिया में ब्लड आएगा दोनों तरफ से, मतलब होल बॉडी से राइट एट्रिया में और लंग से लेफ्ट एट्रिया में। वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा तो वेंट्रिकल में ब्लड कहाँ से आना? एक ही रास्ता है ना, एट्रिया से आएगा, एट्रिया से आएगा, एट्रिया से आएगा। तो सिंपल सी बात है कि भाई देखो, जैसे मान लीजिए एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, अगर एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन सीधा सीधा आप समझिए तो ब्लड कहाँ से कहाँ जाएगा? ब्लड फ्रॉम एट्रिया टू वेंट्रिकल। भाई
एट्रिया अगर सिकुड़ेगी तो ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकल में जाएगा। वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकल अगर कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड कहाँ जाएगा? ब्लड फ्रॉम वेंट्रिकल टू एओर्टा। वेंट्रिकल से बाहर निकलेगा तो वेंट्रिकल से बाहर निकलने का दो रास्ता है वैसे, कि वापस एट्रिया में जाए, पर वापस एट्रिया में नहीं जाएगा क्योंकि वेल्व बंद हो जाते हैं, ट्राइकस्पिड और बाई। तो ये वेंट्रिकल से कहाँ चला जाएगा? वेंट्रिकल टू एओर्टा। सीधे सीधे हमने लिख दिया वेंट्रिकल टू एओर्टा। अच्छा, एट्रियल रिलैक्सेशन होगा तो मुझे एक बात बताओ, अगर एट्रियल रिलैक्सेशन होगा तो क्या होगा? ब्लड, ठीक है, फ्रॉम बॉडी एंड लंग्स इनटू एट्रिया। गेन ऑफ ब्लड होगा ना, रिलैक्सेशन में गेन ऑफ ब्लड है तो एट्रिया में ब्लड आएगा। एट्रिया में ब्लड कहाँ से आएगा? राइट वाले में होल बॉडी से आएगा, लेफ्ट वाले में लंग से आएगा। और वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन में क्या होगा? वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन में तो वही होगा जो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन में होगा। भाई एट्रियल कॉन्ट्रैक्ट कर रही है तो ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकल में आ रहा है, और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा तो वेंट्रिकल में ब्लड आएगा। तो वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा तो ब्लड गेन होगा ना, रिलैक्सेशन का मतलब गेन। तो वेंट्रिकल में ब्लड कहाँ से कहाँ आएगा? ब्लड comes into ventricles from atria, इतना सीधा सा हमने बताया कि कॉन्ट्रैक्शन का मतलब लॉस ऑफ ब्लड एंड रिलैक्सेशन का मतलब गेन ऑफ ब्लड। लॉस ऑफ ब्लड का मतलब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो एट्रिया से ब्लड लॉस हो जाएगा। एट्रिया से ब्लड लॉस होगा तो कहाँ आएगा? वेंट्रिकल में आएगा। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो वेंट्रिकल से ब्लड लॉस हो जाएगा। वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जाएगा? एओर्टा के अंदर, पल्मोनरी एओर्टा और सिस्टमिक। एट्रिया रिलैक्सेशन का मतलब गेन ऑफ ब्लड। एट्रिया रिलैक्स करेगी तो एट्रिया के अंदर ब्लड आएगा, बॉडी से आएगा और लंग से आएगा। वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा तो वेंट्रिकल के अंदर ब्लड आएगा, कहाँ से आएगा? फ्रॉम बोथ एट्रिया। इतना समझे कि नहीं समझे? इतना समझ गए? यस। अब आइए, अब सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। देखते हैं एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के अंदर क्या होता है। तो सबसे पहली हेडिंग डालिए एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन या एट्रियल सिस्टोल या एट्रियल डीपोलराइजेशन। एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, एट्रियल सिस्टोल या एट्रियल डी, तीनों नाम हो जाएगा इसका। एक बात बताओ आप मुझे, इधर देखो, एक डायग्राम देख लो, एक डायग्राम देख लो भाई। ये हार्ट है, ये एट्रिया है, ये राइट एट्रिया है, ये लेफ्ट एट्रिया है। एक बात मुझे बताना, इधर आया है सुपीरियर वेना कावा, सुपीरियर वेना कावा, इधर आया है इसके अंदर इंफीरियर वेना कावा, और इधर है कोरोनरी वेन। तीन चीज आई है ना राइट में। राइट में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड तीन वेन देती हैं, सुपीरियर, इंफीरियर और कोरोनरी वेन्स। तो कैसा ब्लड है राइट में? सब डीऑक्सीजनेट। लेफ्ट में कितनी पल्मोनरी वेन्स आती हैं? 4 पल्मोनरी वेन्स आती हैं। तो ये सब क्या है? पल्मोनरी वेन्स हैं। कैसा ब्लड लेके आती हैं? ऑक्सीजनेटेड। अब एक बात बताओ, यहां पे देखना जरा, यहां पे मान लो हम ऐसे वेल्व बना दे रहे हैं समझाने पर्पज से। एट्रिया अगर कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो एट्रिया की जब वॉल कॉन्ट्रैक्ट, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो कॉन्ट्रैक्शन मतलब लॉस ऑफ ब्लड, तो ब्लड एट्रिया से बाहर जाएगा। भाई कोई चीज आप सिकोड़ोगे तो ब्लड वहां से चीजें तो बाहर निकल जाएंगी। जैसे पानी है, बॉटल ऐसे चिपकाओ, सिकोड़ो तो पानी बॉटल से, अब अगर मान लो बॉटल में एक ही होल है ऊपर, तो पानी तो ऊपर ही जाएगा। अगर बॉटल में 2 होल हो, नीचे भी हो, तो पानी ऊपर भी जाएगा नीचे भी जाएगा, लेकिन नीचे आसानी से ज्यादा जाएगा, ऊपर जाने में थोड़ी डिफिकल्टी आएगी, वो अगेंस्ट ग्रेविटी है।
समझ पा रहे हो मेरी बात को? मान लीजिए आपने एक बोतल बना दिया है इससे, ठीक है। अब मेरी बात को पहले समझना कि हम ऐसा क्यों बता रहे हैं। अब हमने क्या किया, इस बोतल में पानी भरा हुआ है, इस बोतल में पानी भरा हुआ है, सपोज यही एट्रिया है, एट्रिया में ब्लड भरा हुआ है। तो एट्रिया सिकुड़ेगी, बोतल सिकुड़ेगा तो पानी निकलने के दो रास्ते हैं। पहला रास्ता है कि भाई ये तो नीचे से आसानी से नीचे जाए, दूसरा रास्ता है पानी ऊपर भी तो जाएगा, फोर्स ज़्यादा रहेगा तो। अब एक बात बताओ, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगी तो ब्लड है एट्रिया के अंदर, ब्लड तो नीचे भी आ सकता है और ऊपर भी जा सकता है। अब आप कहोगे ऊपर क्यों, क्योंकि ऊपर भी बहुत सारे होल हैं, पल्मोनरी इंफीरियर वेना केवा के होल है, सुपीरियर वेना केवा के होल है, कोरोनरी साइनस का होल है, उसमें भी तो ब्लड घुस सकता है। हो सकता है कि नहीं हो सकता है? लेकिन जरूरत कहाँ है, वापस तो भेजना नहीं है वेन्स के थ्रू, ब्लड हमें लेके कहाँ आना है, वेंट्रिकल के अंदर लेके आना है। तो क्या होना चाहिए, ये एवी वेल्व खुला होना चाहिए, एवी वेल्व खुला होना चाहिए, और इन सब की जो ओपनिंग है, सुपीरियर वेना केवा की ओपनिंग है, इंफीरियर वेना केवा की ओपनिंग है, और थिबेसियन जो कोरोनरी साइनस की ओपनिंग है, ये बंद होना चाहिए। क्योंकि ब्लड को हमें वापस वेन्स से तो नहीं भेजना है, हमें ब्लड को वेंट्रिकल में भेजना है। तो बताइए एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगी तो क्या होगा, चलिए मुझे बताइए। ड्यू टू कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया, ड्यू टू, जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगी, सुनो मेरी बात को, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगी तो क्या होगा, क्या क्या हो सकता है। अब मुझे बताइए, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगी तो क्या क्या बंद होना है। ओपनिंग ऑफ सुपीरियर वेना केवा एंड पल्मोनरी वेन्स क्लोज्ड ड्यू टू कॉन्ट्रैक्शन, ड्यू टू वॉल ऑफ एट्रिया, ड्यू टू वॉल ऑफ एट्रिया। एट्रिया की जो वॉल होती है ना, जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होती है तो एट्रिया की वॉल खुद एसवीसी, सुपीरियर वेना केवा और पल्मोनरी वेन्स की ओपनिंग को बंद कर देते हैं, क्योंकि इनमें वाल्व तो है नहीं, वेल्व नहीं है ना, वेल्व, वेल्व का मतलब क्या होता है, क्योंकि वाल्व कहाँ ना कहाँ नहीं है, वाल्व कहाँ नहीं है, सुपीरियर वेना केवा और पल्मोनरी वेन्स में वाल्व नहीं है। तो एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट की, तो एट्रिया की वॉल से ये एकदम पूरी तरह से एकदम चिपके होते हैं, जैसे ही वो कॉन्ट्रैक्ट की इनकी ओपनिंग खुद बंद हो जाती है ताकि ब्लड बैक फ्लो ना हो। दूसरा क्या होता है जानते हैं, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करती है तो वेल्व ऑफ इंफीरियर वेना केवा, इंफीरियर वेना केवा का वेल्व क्या है, यूस्टेचियन वेल्व, एंड कोरोनरी साइनस, कोरोनरी साइनस का वेल्व क्या है, थिबेसियन वेल्व, थिबेसियन वेल्व, ये बंद हो जाते हैं, क्योंकि जिसमें वेल्व है उनके वेल्व बंद हो जाएंगे, और जिसमें वेल्व नहीं है उनकी ओपनिंग, उनकी एट्रिया की दीवार से वो ऐसे लगे होते हैं कि वो जब कॉन्ट्रैक्ट करती है तो उस दीवार की वजह से वो बंद हो जाते हैं। ठीक, जहां जहां वेल्व है, जैसे इंफीरियर वेना केवा में यूस्टेचियन वेल्व है, वो बंद हो जाएगा, और किसमें, कोरोनरी साइनस में थिबेसियन वेल्व, ये बंद होना क्यों जा रहा है, क्योंकि ब्लड को भाई हमें वापस थोड़े भेजना, हमें वेंट्रिकल में भेजना है ना। सुन लो ध्यान से, बकवास ना करिए अभी एकदम कोई, ठीक। ठीक है, अब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो और क्या होगा, पक्का है, ट्राइकस्पिड वेल्व एंड बाइकस्पिड वेल्व ओपन हो जाएंगे, ये दोनों ओपन हो जाएंगे। क्या क्या बंद होगा, क्या क्या खुलेगा, ये तो एकदम अपने दिमाग में माइंड मैप की तरह सोचो भैया। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगी तो ब्लड नीचे लाना है, तो ये जो एवी वेल्व है, एट्रियो वेंट्रिकुलर वेल्व, मतलब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड जिसको कैसे, वो खुला होना चाहिए। बाकी पल्मोनरी वेन की ओपनिंग बंद होनी चाहिए, सुपीरियर वेना केवा की ओपनिंग बंद होनी चाहिए, इंफीरियर वेना केवा की ओपनिंग बंद होनी चाहिए, कोरोनरी साइनस की ओपनिंग, ताकि ये ब्लड वापस ना चले जाए। तो ये तो इसमें क्या है, इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से होगा ब्लड एंटर्स इनटू वेंट्रिकल, एंटर्स इनटू वेंट्रिकल। मतलब अब अगर हम बात करें, इन राइट वेंट्रिकल डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और इन लेफ्ट वेंट्रिकल ऑक्सीजनेटेड ब्लड,
क्या है किसी को दिक्कत यहाँ तक? क्या है दिक्कत? क्या बताया हमने? ऐसे कुछ रॉकेट साइंस है यहाँ पे? नहीं ना। एकदम समझोगे भाई तभी समझ में आएगा, दिमाग से नहीं समझोगे, बस ऐसे सोचोगे, मेरा मुंह देखोगे तो फिर नहीं समझ में आएगा। और मेरा मुंह ऐसा है नहीं, कभी गुस्सा रहते हैं, कभी चिल्लाते रहते हैं, वैसे बहुत देर तक देखने लायक है नहीं। ठीक, तो सीधे से समझो कि आप बस यहाँ पे अपनी चीजों पे ध्यान दो। एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन कंप्लीट, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगा तो क्या होगा ये पता चल गया सभी को। अब एक बात बताओ, जैसे ही ब्लड वेंट्रिकल में आया, वेंट्रिकल के वॉल पे प्रेशर पड़ा तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होना से स्टार्ट करेगी। अब दूसरा क्या है, चलो आओ देखो, ए के बाद बी, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन या फिर वेंट्रिकुलर सिस्टोल या फिर वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन। बताइए, एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन कितना टाइम था? एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन केवल 0.1 सेकेंड में हुआ है भाई, ये सब समझ लो। कितने समय में? 0.1 सेकेंड में हुआ है। वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन में टोटल 0.3 सेकेंड लग जाएंगे, लग जाएंगे। डायग्राम से बना दे यार, अजीब हालत है यार, डायग्राम से बना दे। क्या बनाए यहाँ हम? डायग्राम है ना बनाए हैं कि और कुछ बनाए? बंद होते दिखाएं क्या, कि वाल्व कैसे बंद हो रहा है, ओपनिंग कैसे बंद हो रही है? हम आप ही लोगों का भी डायग्राम बना दें, क्या करना है, इतना समय है ना हमारे पास। अजीब हालत हो गई है। डायग्राम ही तो बनाया है, डायग्राम बना के तो समझाया है। अब आइए, अब एक बात बताओ, जैसे ही, चलो एकदम अपने दिमाग में इमेजिन करो, हार्ट का डायग्राम याद है कि नहीं याद है? हार्ट का डायग्राम याद है ना, पढ़ाया था कल। एकदम एक पहले लाइन लिखो, व्हेन ब्लड कम्स इनटू, जब ब्लड कहाँ आएगा? वेंट्रिकल। जैसे ही ब्लड वेंट्रिकल के अंदर आएगा, ठीक, क्या होगा? प्रेशर पड़ेगा वेंट्रिकल की वॉल पे, प्रेशर एक्सर्टेड ऑन वॉल ऑफ वेंट्रिकल। कैसे पढ़ना चाहते हो आप लोग, हम समझ ही नहीं पाते हैं, सच बता रहे हैं। अब आप हमसे कौन सा डायग्राम बनवाना चाहते हो भाई? ए शांत हो जाइए। तो ब्लड जो वेंट्रिकल में आता है तो वॉल, वेंट्रिकल की वॉल पे प्रेशर पड़ता है। तो अच्छा, वेंट्रिकल की वॉल में बताओ कौन सी मसल है? पेपिलरी मसल, पेपिलरी मसल, कल्यूमनी कॉर्नी पेपिलरी, ये सब। तो क्या आप लोग क्यों बकर बकर करने लगते हो जी? प्रेशर पड़ेगा वेंट्रिकल की वॉल पे। अरे हमने कहा ये टॉपिक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो समझिए, समझने के बाद भी कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, इसीलिए लिख रहे हो कॉम्प्लिकेटेड है, कॉम्प्लिकेटेड है। बकर बकर करते रहते हो आप लोग, इतना कहने के बाद भी पता नहीं कैसे ग्रेजुएशन कर लिया और पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया यार। गजब का बैच है भाई ये। जैसे ही ब्लड वेंट्रिकल में आया, वेंट्रिकल की वॉल पे प्रेशर पड़ा, तो क्या होता है? पेपिलरी मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है। एक बात बताओ, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट तो इससे क्या होगा? वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट। एक बात मुझे बताओ, वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन के दौरान जब वेंट्रिकल सिकुड़ेगी, अब वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जाएगा? एओर्टा के अंदर जाएगा ना, पल्मोनरी एओर्टा और सिस्टमिक एओर्टा। लेकिन एक और रास्ता है,
वाल्व से ऊपर चला जाए, जैसे एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में जो ट्राइकस्पिड वाल्व है और बाइकस्पिड वाल्व, उससे ऊपर चला जाए, उससे भी तो ऊपर जा सकता है। लेकिन इस वक्त होना क्या चाहिए, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो तो ब्लड को एओर्टा से बाहर भेजना है, पल्मोनरी एओर्टा और सिस्टमिक एओर्टा, ना कि एट्रिया में भेजना है। तो इसलिए ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व का बंद होना जरूरी है। जैसे ही पेपिलरी मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है, उससे एक कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर, आपको याद है, देखो पेपिलरी मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है तो पेपिलरी मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है तो उससे एक कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर जुड़ा होता है जिसको कॉर्डी टेंडनी कहते हैं, कॉर्डा टेंडनी कहते हैं। मान लो ये पेपिलरी मसल है, पेपिलरी मसल, और ये वेल्व है, इससे क्या जुड़ा होता है, कॉर्डी टेंडनी जुड़ा होता है, जुड़ा होता है। तो पेपिलरी मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है तो कॉर्डा टेंडनी रिलैक्स होती है। जैसे ही कॉर्डा टेंडनी रिलैक्स होती है, देखो पेपिलरी मसल कॉन्ट्रैक्ट तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, कॉर्डा टेंडनी जैसे ही रिलैक्स होता है वैसे ही क्या होता है, ट्राइकस्पिड वेल्व एंड बाइकस्पिड वेल्व क्लोज्ड हो जाते हैं। ट्राइकस्पिड किधर है, राइट साइड में है, राइट एवी वेल्व है। बाइकस्पिड किधर है, लेफ्ट एवी वेल्व। जब ट्राइकस्पिड वेल्व और बाइकस्पिड वेल्व क्लोज होते हैं तो उस वक्त आवाज आती है लब, लब की आवाज आती है, लब, ठीक है, LUBB, LOVE नहीं, ठीक है, दिमाग तो दौड़ा होगा वहीं पे कि दिल से रिलेटेड है तो लव ही होगा, लब होता है, ठीक। ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वेल्व क्लोज हो जाता है, फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस, फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूसेस, इसको कहते हैं LUBB। अब आप एक बात बताओ, फर्स्ट हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होता है, फर्स्ट हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होता है, जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व बंद होता है, मतलब ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। सीधा सा है, लब बताएं, अभी डप नहीं बताए हैं, सीधा सा है, ऐसे अपने दिमाग। अब मुझे देखो जरा, एट्रिया से वेंट्रिकल में ब्लड आया, वेंट्रिकल की वॉल पे प्रेशर पड़ा, एकदम इमेजिन क्यों नहीं करते, पेपिलरी मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो कॉर्डा, जब वो कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो कॉर्डा टेंडनी रिलैक्स करेगी, और कॉर्डा टेंडनी रिलैक्स करेगी तो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वेल्व बंद हो, क्योंकि हमें वो बंद कराना है, हमें इसलिए बंद कराना है कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ब्लड ऊपर ना चला जाए, क्योंकि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ब्लड को यहां से बाहर भेजना है भाई, पल्मोनरी ओर्टा से बाहर भेजना है और सिस्टमिक ओर्टा से बाहर भेजना है। तो ब्लड इधर जाना चाहिए, ना कि वह पीछे जाना चाहिए, तो ब्लड को इधर जाना है, पल्मोनरी ओर्टा और सिस्टमिक ओर्टा से बाहर जाना है। इधर से राइट वेंट्रिकल से चला जाएगा लंग्स में और लेफ्ट वेंट्रिकल से चला जाएगा बॉडी पार्ट में, ठीक है। अब बताइए, इतनी बात सभी को समझ में आ रहा है। लेकिन एक बात बताओ कि वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से एक और काम होगा, ये तो क्लोज हो जाएगा पर सेमी ल्यूनर वेल्व ओपन हो जाएंगे। ऐसा क्यों, क्योंकि ब्लड को इसी से तो पल्मोनरी ओर्टा और सिस्टमिक ओर्टा से बाहर भेजना है, तो इसका जो वेल्व है, ये दोनों का वेल्व, ओर्टा का वेल्व तो सेमील्यूनर वेल्व ही है ना, तो जब ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड बंद तो सेमील्यूनर खुला होना चाहिए, जब सेमील्यूनर खुला होना चाहिए, ठीक है, और जब सेमील्यूनर बंद तो TCB BCB बंद होना चाहिए। आप खुद सोचो कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड बंद होना चाहिए, लेकिन सेमील्यूनर वेल्व खुलना चाहिए, तभी तो ब्लड बाहर जाएगा। यस और नो, जल्दी बताइए। एट्रिया का रिलैक्सेशन, अभी देखो, अब ये कोई ना कहना एट्रिया का रिलैक्सेशन क्यों नहीं पढ़ रहे हैं। अब आइए वेंट्रिकल रिलैक्सेशन, क्योंकि वेंट्रिकल रिलैक्सेशन के दौरान ज़्यादा सिग्निफिकेंट चेंज होता है। वेंट्रिकल डायस्टोल, तीसरा पढ़िए, वेंट्रिकल डायस्टोल या वेंट्रिकल रीपोलराइजेशन, रीपोलराइजेशन।
ठीक है, तो अब देखो वेंट्रिकल रिलैक्स करने का काम आया। एक बात मुझे बताओ, रिलैक्सेशन का मतलब क्या होता है? गेन ऑफ ब्लड। मुझे एक बात बताओ कि वेंट्रिकल जब रिलैक्स होगा, वेंट्रिकल ऐसे रिलैक्स होगा, आप इमेजिन करो वेंट्रिकल ने अभी कॉन्ट्रैक्ट किया था, वेंट्रिकल ने अभी सिकुड़ा था। जब वेंट्रिकल सिकुड़ा था तो ब्लड सेमिलुनर वेल्व से होते हुए किस में चला गया? एओर्टा में, पल्मोनरी एओर्टा। और उसके बाद तो वेंट्रिकल 0.3 सेकंड बाद तो रिलैक्स करेगा। अच्छा एक बात बताओ, वेंट्रिकल जैसे ही रिलैक्स करेगा, जो ब्लडवा ऊपर गया है पल्मोनरी एओर्टा के थ्रू और जो सिस्टमिक एओर्टा, वो नीचे नहीं आ जाएगा? आ सकता है कि नहीं भाई? उसका वॉल्यूम बढ़ेगा अगर वेंट्रिकल ऐसे कॉन्ट्रैक्ट किया है, समझो। ठीक मैम, इस टॉपिक पर शॉर्ट वीडियो है क्या? अगले जन्म वाला? ठीक है, एक बात बताओ, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किए तो ब्लड किस में गया? पल्मोनरी एओर्टा और सिस्टमिक एओर्टा में। लेकिन जैसे रिलैक्स करेगा वो नीचे की तरफ आ जाएगा, क्योंकि नीचे रिलैक्सेशन की वजह से उसका वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर कम होगा, प्रेशर कम होगा तो ऊपर से जो ब्लड है वो नीचे आने की कोशिश करेगा। मुझे एक बात बताइए, आएगा कि नहीं? तो उस दौरान क्या होना चाहिए? हमें ब्लड वापस ना आए, इसलिए सेमिलुनर वाल्व को बंद कराना जरूरी है कि नहीं है? बंद कराना जरूरी है। इमेजिनेशन करो तो क्या होता है, जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स होता है, जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स होता है, क्या होता है? ध्यान सुनो। जैसे वेंट्रिकल, व्हेन वेंट्रिकल रिलैक्सेस, वेंट्रिकल दोनों चैम्बर रिलैक्स होगा, जो ब्लड ऊपर चढ़, रिलैक्स होने से उसका वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर घटेगा, प्रेशर घटेगा तो जो ब्लड ऊपर गया है सिस्टमिक एओर्टा और पल्मोनरी एओर्टा में, नीचे आने की कोशिश करेगा। तो नीचे नहीं चाहिए हमें वो, इसलिए हमें सेमिलुनर वेल्व बंद कराना होगा। ठीक है, तो व्हेन वेंट्रिकल रिलैक्स, ठीक, क्या होगा? एक बात बताओ, रिलैक्स का मतलब गेन ऑफ ब्लड, ब्लड आना चाहिए, लेकिन सेमिलुनर वेल्व पल्म एओर्टा से नहीं आना चाहिए, एट्रिया से आना चाहिए। आप मुझे एक बात बताओ, जब वेंट्रिकल रिलैक्स होगा तो वेंट्रिकल के अंदर ब्लड चाहिए। रिलैक्सेशन का मतलब गेन ऑफ ब्लड, यहां लिखा है ना हमने, गेन ऑफ ब्लड। लेकिन वो गेन, वो रास्ता कुछ दूसरा होना चाहिए, एट्रिया से आना चाहिए, ना कि एओर्टा से वापस आ जाए। तो एट्रिया से आना चाहिए, मतलब ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड खुला होना चाहिए। एओर्टा से ना आने पाए इसलिए एसएलबी बंद होना चाहिए, बंद होना चाहिए ना। ठीक है, तो बताइए, व्हेन वेंट्रिकल रिलैक्सेस, वॉल्यूम ऑफ वेंट्रिकुलर चैम्बर इंक्रीजेस, वॉल्यूम इंक्रीजेस। ठीक है, इसकी वजह से क्या होगा? प्रेशर ऑफ चैम्बर्स डिक्रीजेस, प्रेशर ऑफ, भाई वॉल्यूम पीवी इज इक्वल टू कांस्टेंट होता है ना, बॉयल्स लॉ। तो प्रेशर बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, प्रेशर कम होगा, वॉल्यूम कम होगा तो प्रेशर बढ़ेगा, ऑब्वियस सी बात है। प्रेशर ऑफ चैम्बर्स डिक्रीजेस, जैसे ही प्रेशर डिक्रीज होगा ना इसके अंदर, वैसे ही दो चीज होगा, एक तो ट्राइकस्पिड, और जब वो रिलैक्स होगा वेंट्रिकल ना, तो क्या होगा? जब वेंट्रिकल रिलैक्स होगा तो होगा ये कि वेंट्रिकल रिलैक्स होगा मतलब पैपिलरी मसल रिलैक्स होगी, पैपिलरी मसल रिलैक्स होगी तो कॉर्डा टेंडिनी कॉन्ट्रैक्ट होगा, कॉर्डा टेंडिनी कॉन्ट्रैक्ट करेगा। जब वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ट्राइकस्पिड वेल्व एंड बाइकस्पिड वेल्व ओपन होंगे, बाइकस्पिड वेल्व ओपन हो जाएंगे जब बाइकस्पिड वेल्व ओपन हो जाते हैं। ठीक, तो इस समय बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड ओपन होगा। पर दूसरा क्या होगा? जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स होगा, जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स होगा तो यहाँ पे क्या होगा? सेमीलुनर वेल्व क्लोज्ड हो जाएंगे। जैसे वेंट्रिकल ऐसे रिलैक्स हुआ, खटाक से सेमीलुनर वेल्व बंद हो जाएगा। बोथ सेमीलुनर, जैसे ही दोनों सेमीलुनर वेल्व, कौन? पल्मोनरी सेमीलुनर या राइट सेमीलुनर और सिस्टमिक सेमीलुनर या लेफ्ट सेमीलुनर, तो वैसे जैसे ये बंद होगा तो क्या आवाज आएगी? सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूसेस,
सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा, और जैसे ही सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा ये कहलाएगा डब। पी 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 जो भी लिखते जाओ, डब। खुद सोचो, वेंट्रिकल भैया रिलैक्स हो रहा है, तो रिलैक्स हो रहा है तो ब्लड उसके अंदर आना चाहिए, आना चाहिए तो टीसीबी और बीसीबी खुलना चाहिए, सेमीलुनर बंद होना चाहिए। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो ब्लड बाहर जाना चाहिए, बाहर जाना चाहिए तो एसएलवी खुला होना चाहिए, टीसीबी बीसीबी बंद होना चाहिए। तो अब एक बात बताओ, सेकेंड हार्ट साउंड कब कब प्रोड्यूस हुआ? वेंट्रिकल रिलैक्सेशन के दौरान। सेकेंड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस हुआ? वेंट्रिकल के रिलैक्सेशन के दौरान। और फर्स्ट हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस हुआ? वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन के दौरान। एक और बात बताओ कि दोनों ही हार्ट साउंड वेल्व के क्लोज होने से, दोनों ही हार्ट साउंड वेल्व के क्लोज होने से प्रोड्यूस हुआ। वेल्व के ओपन होने से कोई हार्ट साउंड नहीं होता भाई। ओपन होगा तो कहां से? दरवाजा खोलते हो आसानी से, ठीक है, तो आवाज नहीं आती। दरवाजा बंद करोगे तो खटाक की आवाज आएगी, या बहुत चुपके से बंद करोगे, आप लोग बहुत शातिर हो, ठीक है, तो बहुत चुपके से बंद करोगे तो कोई दिक्कत नहीं। तो दरवाजा खोलने में आवाज थोड़ी आएगी, बंद करने में आवाज आएगी। तो देखो, हार्ट साउंड वेल्व के बंद होने से होता है। फर्स्ट हार्ट साउंड एवी वेल्व के बंद होने से, एवी मतलब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड। सेकेंड हार्ट साउंड एसएलवी के बंद होने से प्रोड्यूस होता है। यस और नो? हाँ, फ्लैप आवाज करता है भी, बंद होगा तो फ्लैप आवाज करेगा। वेरी गुड, ठीक। अब एक बात बताओ मुझे, इतना तो हमें अंदाजा लग गया। देखो कैसे याद रखोगे? फर्स्ट, फर्स्ट का मतलब फर्स्ट, फर्स्ट मतलब ए फॉर एप्पल, तो फर्स्ट हार्ट साउंड एवी वेल्व क्लोजर ड्यू टू एबी वेल्व। और सेकेंड करने के लिए एस फॉर सेकेंड, एस फॉर एसएलवी वेल्व, बस क्लोजर। डब नहीं होता है, डब होता है। डब क्यों होता है वो भी बता रहे अभी, सुन लो कायदे से, शांति से। डब नहीं होता है, डब होता है, डब।